सो गाइस आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ दुनिया की टॉप 3 बाइक जिसमें लगा है बहुत बड़ा इंजन, जिसे देखकर एक सुपर कार भी शर्मा जाती है यार। अगर आप बाइक लवर हो और आपको V8 इंजन के बारे में पता है तो आप इसे जानते ही होंगे। दैट इज PGM 2.0 LV8। इसमें लगा है 1996 सीसी का इंजन। नेक्स्ट बाइक बारे में बात करें तो वो है ट्रायम्फ रॉकेट 3। इसमें 2458 सीसी का बड़ा इंजन लगा है। अब बात कर लेते हैं लिस्ट की लास्ट बाइक के बारे में, वो एक है बॉस हॉर्स 3 भाई। इसमें लगा है सिवरलेट क्रेट का V8 इंजन। इसका साइज है 6200 सीसी। वेल ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक भी कर दें।